हेलो गाइस, तो देसी ब्लॉग में आपका फिर से स्वागत है। आप सब कैसे हो? आई होप सभी अच्छे होंगे। और आज का ब्लॉग में हम आपको ट्रैक्टर का आवाज़ चेक कराएंगे, जो कि पुराना मॉडल वही करीब 11-12 का मॉडल है, सोनालिका 734। तो आप लोग को चलो आवाज़ चेक कराते हैं और आप लोग सपोर्ट करो, क्योंकि हम भी बड़ा यूट्यूबर बनेंगे गाइस। तो कोई नहीं, आप लोग सिर्फ सपोर्ट करो, बाकी बात हम वीडियो पोस्ट करेंगे, आप लोग देखिएगा, एंजॉय लीजिएगा। तो फिलहाल आपको आवाज़ चेक कराते हैं। और मेरा काम थोड़ा ज़्यादा आ गया है, इसीलिए हम ज़्यादातर वीडियो नहीं डाल पाते हैं, तो सॉरी गाइस। तो चलो आपको आवाज़ चेक कराते हैं।